शुक्रिया दोस्तों ये वीडियो में यहाँ तक जुड़ने के लिए। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में।